सो हे गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल एंड यू आर वाचिंग द 5 लाख किड। सो आई होप आप लोग व्लॉग्स एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज अपने पास है फिर से जापानीज ब्यूटी MT-15। और ये कौन सी वाली मॉडल है? वर्जन 2। अरे कौन सा ईयर का है? 2023 का है। 2023 वाला है। आई गेस 2024 वाला मैंने रिव्यू किया हुआ है, लेकिन इसका मैंने जो देखा है उसके वीडियोस पे, ये जो मिस्टर डार्क, इसके में मतलब ये 140 अब जा चुका है, लेकिन आगे वाले मैंने 134 तक ही गया था। तो आज इसका टॉप स्पीड चेक करने वाला हूँ मैं। तो देखते हैं, उसके बाद एक ड्रैग वीडियो भी आएगा, डोमिनेट 250 वर्सेस MT-15। तो चलो पहले तो टॉप स्पीड चेक कर लेते हैं, उसके बाद आपका ड्रैग होगा। तो चलिए रुकिए, पहले मेन रोड पे उठने दीजिए मेरे को। MT का एक प्रॉब्लम होता है, ये स्विचिंग, मतलब ये जो ऊपर रहता है ना गियर इंडिकेशन वाला, ये नीचे और हॉर्न ऊपर है। तो यहाँ से फर्स्ट गियर देख के शुरू करता हूँ। फर्स्ट गियर 45, सेकेंड गियर 67, थर्ड गियर 91 ऑलमोस्ट, फोर्थ गियर लगा दिया मैंने 107 गई, ये फिफ्थ गियर लगा दिया मैंने। अरे भाई चाचा क्या कर रहा है? ये फिफ्थ गियर फिर से लगा दिया मैंने। वन 127 में लिमिटर है इसका। हाँ, तो ये 6 गियर लगाते हुए वन 32, 3, 4, 5, 7 तक गई है, 8, 138 तक। फोर्टी 3, 4, 144 में लिमिटर आया था भाई साहब। मतलब अभी रिसेंट वाले गाड़ियों में स्पीड कम कर दिया इन्होंने। मज़ा आ गया भाई। भाई लेजेंड। 144 तारपर लिमिटर। आए सो गाइज, हाँ वही चेक किया मैंने भी भाई। मज़ा आ गया भाई। सो ये वाला व्लॉग यहीं एंड कर रहा हूँ मैं। जो MT का टॉप स्पीड है 144 गई है ये। तो ये वीडियो यहाँ एंड कर रहे हैं, फिर नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। तब तक के लिए राइड सेफ एंड राइड हार्ड गाइज।